हलो एब्रिवन मैं हो दिशा और आप देख रहे हैं हरबल 24 एक ऐसी चीज जो पारमपारे कोशदियों में महत्वपून भूमिका निभाती है इसकी फली हुआ पत्तियां दोनों ही कई बीमारियों का इलाज कर सकते हैं इसकी फली और पत्तियां ज्यादा तर हमें दक्षिन भारत की रसोई में मिले जाएंगी इसका इस्तमाल दाल, सांभर और सबसी बनाने में भी किया जाता है तो क्या आप गेस कर सकते हैं कि वो क्या है? वो है सहजन, इसको इंग्लिश में हम रम स्टिक भी कहते हैं सहजन की पतियां विटामिन्स और अंटी ऑक्सिदेंट से भरपूर होती हैं सहजन विटामिन A, B1, B2, B6 और फॉलेट का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है इसमें मैगनेशियम, केल्शियम, जिंक, आईरन और फॉस्फोरस भी होता है इन सभी विटामिन्स के कई सारे हल्फ बेनेफिट्स है तो आईए जानते हैं कि सहजन खाने से आपको क्या-क्या फायदे मिलते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी में कभी भी फैट ना बड़े और आप कभी भी मोटे ना हो तो इसके लिए आप सहजन का काढ़ा बना कर पी सकते हैं इससे आपका फैट तेजी से कम होगा और इसके अलावा ये आपकी हड़ियों को भी मस्बूत करता है क्योंकि इसकी पतियों में क्याल्शियम और फॉसफोरस होता है जो आपको ओस्टियो परोसिस जिसी प्रॉब्लम से बचा सकता है नमबर टू डाइबिटीज के पेशेंट के लिए सहजन बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन्द है क्योंकि इसमें अंटिबायोटेक्स होते हैं जो हमारी बोडी में ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने में मदद करते हैं इसकी पतियों को आप सैलेड की तरह खा सकते हैं इसके अलावत जिन लोगों को एनीमिया है उन्हें इसकी सबजी जरूर खानी चाहिए इससे खोन की कमी दूर होती है सहजन खाने से आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉंग बनता है अगर किसी की इम्यूनिटी वीक है तो उसे सहजन की फलियां खाने चाहिए इससे आपको अच्छी क्वांटिटी में न्यूट्रियंट्स मिलेंगे जिससे आपके इम्यूनिटी बूस्ट होगी और आप एनरजेटिक फील करेंगे इससे खाने से ना केवल आपका मैंड हेल्दी रहेगा बलकि आपकी मेमरी पावर को भी ये बढ़ाएगा सहजन की सबसी बना कर आप खा सकते हैं इससे ना केवला फिजिकली खुद को फिट महसूस करेंगे बलकि आपको वाइरल और इंफेक्शन से भी बचा सकता है सहजन खाने से आपको पेट में दर्द कर दो ऑने, हा भी रही झाइरलेका अी येक्शन प्रस तयाएगा से रह जो ब Bush, क्वेर बच्वाच्छन, भ्रस फमोग्यास, चात्तवन, क्वेरी में इससे परन आपको बिल बताः टो बल्तлаएगा क्वेरार ओता आपको एंड़को बल्लाइगा तो वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले करना भूले ना भूले ना भूले अज़ करना भूले ना भूलेगत रयाद।